بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ملک شاہد اور آپ دیکھ رہے ہیں یوٹیوب چینل ضلع کوکر۔ ویور ٹھیک ٹھاک ہیں، صحت طبیعت ٹھیک ہے؟ جس نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوستوں سے شیئر کریں۔ اور آج کی شروع کرتے ہیں مزیدار ویڈیو۔ آج کہاں کی تیاری ہے؟ آج برج خلیفہ جا رہا ہوں اور آپ کو کرواتے ہیں برج خلیفہ کی سیر۔ ابھی میں میٹرو اسٹیشن پہ کھڑا ہوں، گاڑی کے انتظار، جیسے وہ ٹرین آئے گی تو اس کے بعد ٹرین کے اوپر سوار ہوں گے اور یہاں پہ ٹرمینل پہ آئے کھڑے ہیں اور یہ ساری سواریاں جو ہے نا انتظار کر رہی ہیں گاڑی کی نا، جیسے وہ آئے گی تو پھر اس کے اوپر سوار ہوں گے اور اس کے بعد ہم اتریں گے برج خلیفہ۔ تو آپ کو کرواتے ہیں برج خلیفہ کی سیر۔ یہ دیکھیں پورے ٹرمینل کے اوپر سواریاں ابھی ویٹ کر رہی ہیں گاڑی کا، ابھی کچھ منٹوں میں ٹرین آ جائے گی، میٹرو ٹرین، اور ہم یہاں پہ کھڑے ہیں۔ بہت دور تک چلے جائیں تو وہاں پہ ساری انٹرنس گیٹ ہے اور وہاں سے سٹارٹ ہو رہا ہے نا، تو ابھی ہم یہیں کے کھڑے ہوئے ہیں ٹرین کا ویٹ کر، اور یہ لگے ہوئے ہیں نقشہ۔ ابھی آپ کہاں اترنا چاہتے ہیں، کہاں جانا ہے، آپ نے آپ اپنا روٹ چیک کر سکتے ہیں۔ اور گاڑی تقریباً آ گئی ہے، شور آ رہا ہے، گاڑی پہنچ گئی ہے۔ یہ دیکھیں، یہ آ چکی ہے میٹرو ٹرین، یہ دیکھیں گے۔ ٹھیک ہے جی، ابھی ہم اسی کے اوپر سوار ہوں گے۔ نہیں یار، یہ دوسری سائڈ کی تھی، ابھی اسی سائڈ پہ نہیں آئی، اس سائڈ پہ ابھی آ جائے گی نا، پھر اس کے اوپر ہم بیٹھیں گے۔ جی ویور، تو ہم یہاں پہ برج خلیفہ پہنچ چکے ہیں اور یہاں سے ہوتے ہیں لفٹ میں سوار اور نیچے کی طرف۔ یہاں پہ ہم ٹرمینل پہ آ چکے ہیں اور یہاں سے ہم ہوں گے آؤٹ، اس طرف سے جہاں سے لوگ جا رہے ہیں نا، یہاں سے ہم آؤٹ ہوں گے اور باہر کی طرف ایگزٹ ہوں گے اور پھر ہم جائیں گے برج خلیفہ کی طرف، اور آپ کو کرواتے ہیں برج خلیفہ کی سیر، اور یہاں سے ہم ایگزٹ ہوں گے اسی سائڈ سے نا۔ تو یہ ہم میٹرو اسٹیشن کے برج پہ چل رہے ہیں اور جا رہے ہیں برج خلیفہ والی سائڈ پہ نا، اور ماحول چیک کریں، کیا نیٹ کلین ماحول ہے یار، چیک کرو، مزہ آ رہا نہیں آ رہا۔ ابھی ہم پہنچ جائیں گے برج خلیفہ، راستہ بھی دیکھ رہے ہیں، آ رہے ہیں آگے کی طرف، جیسے پہنچیں گے آپ کو برج خلیفہ کی سیر بھی کروائیں گے۔ گھر بیٹھے آپ برج خلیفہ بھی دیکھیں، دبئی گھومیں پھریں، ایسے ہی ہم جا رہے ہیں ابھی برج خلیفہ کی سیر۔ اور یہ سامنے درمیان میں مینول، اور اس سائڈ پہ جو ہے نا جی اپنا لفٹ چل رہی ہے، اور یہ دیکھیں ادھر سے بھی لوگ سارے آ رہے ہیں نا، اور نیچے کا ویو چیک کریں، یہ سارے نیچے لوگ، ابھی ہم بھی یہاں پہ نیچے ایسے اتریں گے۔ سامنے یہ دیکھیں بڑے بڑے ٹاور نظر آ رہے ہیں، کیا بات ہے، یہ چیک کریں ادھر۔ ابھی ہم بھی نیچے کی طرف اتریں گے، لیکن ابھی جا رہے ہیں، لوگ بھی ادھر نیچے کھڑ کے سیلفیاں بنا رہے ہیں نا، یہ دیکھیں وہ سامنے گوریاں نظر آ رہی ہیں، سیلفیاں بنا رہی ہیں نا، ہم بھی جاتے ہوئے ویڈیو بنا رہے ہیں، لفٹ پہ چل رہے ہیں۔ یہ دیکھیں یہ لفٹ چل رہی ہے نا، اس کے اوپر ویسے بندہ چل بھی سکتا ہے اور ساتھ ساتھ سفر جلدی بھی ہو جاتا ہے نا، لوگ چلتے بھی رہتے ہیں اس کے اوپر۔ باقی کچھ لوگ یہاں سے مینول طریقے سے مینول آتے ہیں، یہ دیکھیں ابھی یہ لوگ ادھر کھڑے ہوئے ہیں، دیکھ بھی رہے ہیں، انجوائے بھی کر رہے ہیں اور چل بھی رہے ہیں، اور ہم بھی یہاں سے چل بھی رہے ہیں۔ اور یہ دیکھیں ابھی لفٹ سے ہم اتر چکے ہیں، ہم برج خلیفہ کی طرف بڑھ رہے ہیں اور آگے سے دوسری لفٹ آ چکی ہے، چیک کریں، یہ اور لفٹ ہے، ایک ادھر سے ایک آنے کے لیے اور ایک جانے کے لیے نا، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں باہر کا ماحول چیک کریں، سورج نکلا ہوا ہے، اور دوسری سائڈ ادھر سے چیک کریں، کیسا لگ رہا ہے آپ کو، وی آئی پی ماحول، جی ویور، تو آپ کو مزہ آ رہا ہے کہ نہیں آ رہا؟ چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور دوستوں سے شیئر کریں اور پیارے پیارے کمنٹ کریں۔ یہ چیک کریں، یہاں پہ بھی ٹورسٹ آ رہے ہیں، یہ بھی ایسے لفٹ کے اوپر سوار ہوں گے، ادھر سے دیکھیں، یہاں سے ایسے جو ہے نا، اتنا بڑا لمبا ٹریک ہے نا،
अभी देखें हम जा रहे हैं इतने लंबे ट्रैक के ऊपर ना, ये देखें कि इन्होंने बड़े जदीद तरीके से बड़े बड़े ब्रिज बनाए हैं, और हम जो है ना जा के निकलेंगे कहाँ पे, बुर्ज खलीफा वाली जगह पे ना, जहाँ पे शायद उसकी इंट्रेस होगी। ये देखें अभी तो जा रहे हैं ना, पता नहीं कहाँ पे ख़त्म होती है, और दूसरी लिफ्ट आ चुकी है। ये देखें हमने तकरीबन कुछ चार लिफ्टें क्रॉस कर लिए हैं, उसके बावजूद भी अभी तक हम पहुँचे नहीं हैं, लेकिन अभी भी लंबा ट्रैक पड़ा है, अभी भी जा रहे हैं हम। ये चेक करें साइड पर सारे विले शिले फ्लैट बने हुए हैं, ये देखें अभी मेरा ख्याल है हम साइड पर उड़ेंगे। ये हमारी लिफ्ट ख़त्म हो चुकी है, नहीं यहाँ से ये जो है ना लिफ्ट आ रही थी ऊपर की तरफ ना, ये शायद इस साइड पे, हमने तो इधर नहीं जाना, पता नहीं कहाँ जाना है। चलो पता करते हैं एक मिनट ना, किससे पता कर। अच्छा मैंने यहाँ से मालूमात ली, एक रास्ता इधर की तरफ जा रहा था, ये मेरे ख्याल किसी टावर में जा रहा है, तो मैंने पूछा तो उन्होंने कहा नहीं जी आप ऐसे ही चले जाएं। यहाँ पे एक ऑटोमेटिक ऐसा निज़ाम बना हुआ है कि आप जिस टावर में जाना चाहते हैं, टावरों के भी यहाँ पे रास्ते ऐसे बनाए हुए हैं ना इन्होंने, ये पूरी ब्रिज से। क्या बात है यार, कमाल है, कमाल दुबई, कमाल है भाई। हमारी तैयारी तो है पाकिस्तान को, और हमने तकरीबन 25 से 30 दिन यहाँ पर स्टे किया, लेकिन दुबई भूलेगा नहीं, इंशाल्लाह फिर आएँगे अगर आप दोस्तों की सपोर्ट रही। ठीक हो गया, और आप भी आए इंजॉय करें दुबई को, दुबई बहुत ही अच्छा कंट्री है, और यहाँ पे आए घूमें फिरें और यहाँ की खूबसूरती देखें, चेक करें माहौल, चेक करें और यहाँ पे लोगों को देखें, लोग किस तरीके से इंजॉय कर रहे हैं, घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, आज़ादाना माहौल है ना, ऐसे पता लगता है जैसे मैं आप अपनी कंट्री में घूम रहा हूँ। पाकिस्तान में अभी भी कुछ मसाइल हैं, लेकिन यहाँ पर कोई इशू नहीं है, नो प्रॉब्लम, आप इसी तरीके से घूम सकते हैं, अपनी वीडियो बनाएं, सेल्फियाँ बनाएं, जो भी, नो प्रॉब्लम, नो टेंशन, कोई इशू नहीं है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है ना। मैंने अभी जहाँ पर भी गया हूँ मैंने वीडियो बनाई है, कोई इशू नहीं है। टूरिस्ट जितने आते हैं वो अपनी वीडियो बनाते हैं, सेल्फियाँ बनाते हैं, आप भी बनाएं, कोई मसला नहीं है। चेक करें नीचे का माहौल, यह देखें लिफ्ट पर भी हम खड़े हैं और चल भी रहे हैं ना, ठीक है ना। यह देखें यहाँ से पीछे से भी अभी कुछ लोग आ रहे हैं, और हम यहाँ पे ऐसे आहिस्ता आहिस्ता जा रहे हैं। कैसा लग रहा है आपको विवर माहौल, ये चेक करें अभी हमारी यहाँ पे आगे से, ये चेक करें ये लिफ्ट ख़त्म हो रही है ना, फिर जो है ना जी हम आगे और लिफ्ट वो सामने नज़र आ रही है आपको, देखते हैं कैसा लगता है माहौल। ओए अभी मैं गिरा था, कैसे गिरा था, लिफ्ट ख़त्म होगी, मैं दूसरी तरफ देख रहा था, वीडियो बना रहा था, लेकिन अभी मैं गिरता था, लेकिन खैर कुछ बच गया। ये देखें नीचे का माहौल चेक करें, इधर से ज़बरदस्त किस्म का माहौल है ना नीचे से, ये देखें कैसा VIP माहौल नज़र आ रहा है, वो ग्रेट। ये नीचे ऐसे गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, मेरा ख्याल इशारा बंद है सामने से ना, ये देख ट्रैक बहुत लंबा है यार, जा रहे हैं देखते हैं। तो जहाँ का माहौल चेक करें, सारी जो है ना यहाँ पे बुर्ज खलीफा जैसे अभी हम इंटर हो रहे हैं, तो यहाँ पे चेक करें LED सारी लगी हुई हैं, ठीक है ना, और कमर्शियल ये वो चल रही हैं। अभी मैं जो है ना लिफ्ट पे नहीं चल रहा, मैनुअल चल रहा हूँ, और ये चेक करें कि यहाँ से जैसे मैं बुर्ज खलीफा मेट्रो स्टेशन पे उतरा हूँ, वहाँ से लेके और बुर्ज खलीफा जाने तक ये लंबी लंबी ये जो लिफ्टें पड़ी हुई हैं, तकरीबन मैंने 10 क्रॉस की हैं, लेकिन अभी भी मैं चल रहा हूँ, अभी भी सफ़र जारी है। देखो आगे कितना सफ़र पड़ा है, अभी तो जा रहे हैं, देखो फिर क्या होता है। ये देखें अभी मैं मैनुअल चल रहा हूँ, लेकिन जाना उधर से चाहिए था लिफ्ट के ऊपर, मैं तो थक गया हूँ यार। ये चेक करें बाहर का व्यू, रोड चेक करें इधर से ना, कैसे ज़बरदस्त रोड नज़र आ रहे हैं, वाओ ग्रेट, सो ब्यूटीफुल, अमेजिंग कंट्री यार। कैसा लग रहा है आपको,
यार इनका तो मेट्रो स्टेशन हमारे एयरपोर्ट से भी कई गुना बेहतर है ना, हमारे जो एयरपोर्ट होते हैं ना उनसे भी कई गुना इनका मेट्रो स्टेशन है। मेट्रो का स्टेशन नीट क्लीन, देखें आपको कोई चीज़ नीचे ऐसे नहीं नज़र आएगी, बिल्कुल नीट क्लीन, साफ सुथरा माहौल और VIP, ठीक है ना। सफाई का निज़ाम देखें, कोई आपको एक तिनका भी नज़र नहीं आएगा ना यहाँ पे। एब्रॉड है भाई, एब्रॉड इज एब्रॉड। अभी जो है ना हम मेन गेट के ऊपर पहुँच चुके हैं, ये देखें दुबई मॉल के अंदर हमारी एंट्री हो रही है। दुबई मॉल, ये दुबई मॉल है। इससे निकल के हम दोबारा फिर जाएंगे कहाँ पे, बुर्ज खलीफा वाली साइड पे ना। अच्छा मैंने उनसे पूछा, मैंने कहा यार मैंने बुर्ज खलीफा जाना, उन्होंने कहा कि आप दुबई मॉल में एंट्री हो चुके हैं और आगे की तरफ जाएं फिर बुर्ज खलीफा भी पहुँच जाएंगे। ये देखें सब फूड के हवाले से, केक, फ्रूट्स, बोतल वगैरह, ये वो आप जो चीज़ भी यहाँ से लेना चाहें ले सकते हैं। माहौल चेक करें व्यूअर, यहाँ का VIP माहौल है, क्या बात है जी, ज़बरदस्त। ये देखें जी इधर ये गिफ्ट लगे हुए हैं सारे, और ये देखें अभी साइड पे हम आगे की तरफ जा रहे हैं और ये एक्सचेंजर बैठे हैं ना, आप मनी एक्सचेंज करवाना चाहें वो करवा सकते हैं यहाँ पे। और ये वो जैसे दुबई में आते हैं ना आइसक्रीम जो बेच रहे होते हैं और कौन देते हैं और हाथ से इधर उधर इस तरीके से इनके वो करते हैं, ये वो है, ठीक है जी। जैसे टिकटॉक वगैरह हम देख रहे होते हैं तो यही आइसक्रीम वाले होते हैं ना इधर, ठीक है ना, ये इस तरीके से देते हैं फिर खींच लेते हैं फिर देते हैं। ये यहाँ का माहौल है, ये चेक करें सारा। ये अभी हम दुबई मॉल में आ चुके हैं, दुबई मॉल में क्या अभी यानी कि ट्रैक ही चल रहा है, दुबई मॉल भी है और सारा कुछ है ना। एक ये देखो कितना खूबसूरत माहौल है यार, ये चेक करें, यहाँ पे गिफ्ट खिलौने वगैरह आप जो चीज़ लेना चाहें ले सकते हैं। ये चेक करें यहाँ पे भी सारी अंगूठियाँ गिफ्ट शिफ्ट लगे हुए हैं ना, और इस साइड के ऊपर परफ्यूम की दुकान, और ये सामने आपको नज़र आ रही है इधर से कैप वगैरह, और ये भी परफ्यूम और लेडीज़ के हवाले से, क्योंकि बड़ा ज़बरदस्त किस्म का माहौल है यार इधर। ये चेक कर दुबई मॉल भाई, हम पहुँचे हुए हैं किधर, दुबई मॉल में। वाओ ग्रेट, सो ब्यूटीफुल। ये जी सारा मॉल का एरिया चेक करें, इधर सारे बच्चों के खिलौने लगे हुए हैं, और ये अभी हम एक हॉल के अंदर आ चुके हैं ना, ठीक है ना, यहाँ पे रेस्टोरेंट्स वगैरह। ये चेक करें सारा माहौल, ये दुबई मॉल का एरिया है सारा ना, दुबई मॉल में अभी हम खड़े हैं यहाँ पे ना। ये चेक करें, इलेक्ट्रॉनिक की दुकानें, गिफ्ट, दुनिया जहान की सब कुछ, हर चीज़ की चीज़ें यहाँ पे मौजूद हैं, लाइब्रेरी वगैरह। ये देखें ये बहुत बड़ी लाइब्रेरी मुझे नज़र आ रही है ना, इसके अंदर ऐसे जाते हैं आपको दिखाते हैं लाइब्रेरी का माहौल। ये चेक करें सारा, बहुत ही नीट क्लीन और VIP माहौल है। और नीचे चेक करें, अभी हमने नीचे भी उतरना है, ठीक है ना। ये चेक करें, ये सारा मॉल एरिया है यार, कैसा लगा आप? ये लाइब्रेरी है, ठीक है जी, आप यहाँ से जो भी बुक लेना चाहें आपको मिल जाएगी। बहुत बड़ी लाइब्रेरी है, बहुत बड़ी लाइब्रेरी है, चेक करें दूर तक जा रहा है ना। ये चेक करें सारी लाइब्रेरी लगी हुई, ठीक है ना, ये मुख्तलिफ़ किस्म की बुकें। ये चेक करें इधर, ये सारा एरिया लाइब्रेरी में बुकें सारी पड़ी हुई है ना। ये चेक करें इधर, कैसा लग रहा है आपको माहौल? दुबई मॉल में घूम रहे हैं भाई अभी, दुबई मॉल, दुबई मॉल इज दुबई, ये सारी लाइब्रेरी एरिया है। अभी मुझे ये नहीं पता कि मैंने उतरना कहाँ से है, अभी देखते हैं, किसी से पूछते हैं कि नीचे की तरफ। वैसे तो रास्ते बहुत सारे हैं, बाकी देखते हैं, आप माहौल चेक करें सारा, अभी देखते हैं सारा हमने कहाँ से उतरना। ये क्या यार, क्या माहौल है यार, यकीन मानो दिल खुश हो जाता है। देखो इतना, और टोटल AC सिस्टम है सारा ना, गर्मियों में आपको हल्की सी भी जो है ना गर्मी महसूस नहीं होगी, यहाँ पे टोटल AC सिस्टम लगा हुआ है।
और अभी तो रात भी नहीं हुई, अभी जैसे लाइटें ये वो जलेंगी तो यहाँ पे सारा दिन ही दिन नजर आता है ना, दिन ही दिन नजर आता है। अमेजिंग कैसा लग रहा है दीवार। तो ये सारा है बुर्ज खलीफा, अपना सारा रेस्टोरेंट्स माहौल, और अभी हम हैं दुबई मॉल के अंदर। ये सारा दुबई मॉल एरिया है, ठीक है जी। और ये सारी अंदर मोबाइल मार्केट नज़र आ रही है आपको, ये देखें ये सारे मॉडल मोबाइलों के लगे हुए हैं ना इधर, ये सारी मोबाइल मार्केट है इधर, ये चेक करें। वेलकम, खुश आमदीद, ठीक है जी। ये सारे मॉडल लगे हुए हैं लैपटॉप के, और आपको हर चीज़ नज़र आएगी यहाँ पे, हर किस्म के मोबाइल फ़ोन वगैरह ये वो ना सारे। ये वीवो 29 लगा पड़ा है यहाँ पे, ठीक है जी। हर कंपनी के मॉडल आपको यहाँ पे नज़र आएंगे, ये चेक करें सारा माहौल ना। कैसा लग रहा है, मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये देखें सब यहाँ पे जो है ना जी। ओके व्यूअर, तो अभी हम जा रहे हैं नीचे की तरफ, और यहाँ से नीचे उतर के फिर जो है ना हम जाएंगे बुर्ज खलीफा वाली साइड पे। और नीचे ये चेक करें माहौल, वाओ कैसा नज़र आ रहा है यार, ये देखो बड़ा ही वीआईपी माहौल है। कैसे मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा, सारा मॉल ही मॉल है। ये देखें ये अपना सारा, यहाँ पे भी गारमेंट के हवाले से सब कुछ लगा हुआ है इधर ना। आप जो चीज़ लेना चाहें ले सकते हैं, सिर्फ आपकी जेब में पैसे होने चाहिए, और यहाँ पे सब कुछ अवेलेबल है, ठीक है जी। ये चेक करें सारा दुबई मॉल का एरिया। अब वहाँ से हम नीचे की तरफ उतरेंगे, ये चेक करें लिफ्ट चल रही है, और यहाँ से हम नीचे की तरफ उतरेंगे। ये हम आ चुके हैं लिफ्ट के ऊपर, और अभी हम जाते हैं नीचे, और उसके बाद दोबारा फिर आएंगे, फिर यहाँ पे घूमने फिरेंगे। अभी नीचे वाली एंट्रेंस भी देखते हैं, नीचे कैसा माहौल है ना यहाँ पे। ये सामने चेक करें, इधर घुमाने के लिए गाड़ी भी खड़ी हुई है सामने ना उस जगह पे, और फिर हम इसके दोबारा फिर और एंट्रेंस एक और नीचे दोबारा फिर जाएंगे। ये चेक करें ये सारे मॉल ही मॉल हैं यार, क्या बात है ज़बरदस्त। आपको यहाँ पे गाड़ी भी घुमाने के लिए मिल जाती है, आप यहाँ पे भी जाना चाहें जा सकते हैं यहाँ से ना, ये चेक। अभी हम जा रहे हैं नीचे की तरफ उतर रहे हैं ना, ये सारा आपको मॉल एरिया नज़र आ रहा है। कैसा लग रहा है यार माहौल, माहौल चेक करें इधर का है। ये देखें यहाँ पे सारे जो है ना जी कपड़े वगैरह, आपको जो चीज़ लेना चाहें यार मिलती है यहाँ से ना, ज्वेलरी, इस साइड पे ज्वेलरी लगी पड़ी है, इधर पैंट कोट लगे पड़े हैं, ठीक है नहीं, और इस साइड के ऊपर चेस्टर लगे पड़े हैं सारे। अभी हम आगे की तरफ जा रहे हैं, लेकिन अभी हमें रास्ता नहीं मिलना, हमने बाहर कहाँ से निकलना है, इतना बड़ा मॉल है। पूछ के थक गया हूँ, घंटा हो गया यहीं पे घूम रहा हूँ, अभी तक मैं बाहर नहीं निकला, मॉल के अंदर ही हूँ। चलो देखते हैं, मेरा ख्याल है सामने की तरफ जो है ना उधर से गेट है ना, वहाँ से निकलेंगे। बहुत बड़ा मॉल है यार, देखो चेक करो सारा। अभी हम यहाँ से जा रहे हैं किसकी तरफ, बुर्ज खलीफा की तरफ। अभी तो आपको दुबई मॉल दिखा रहे हैं यार, ये देखो ये दुबई मॉल का एरिया है, ये लगे पड़े हैं जी ज्वेलरी, और यहाँ से लोग परचेज कर रहे हैं, और हर किस्म की यहाँ पे दुकान मौजूद है ना। दुनिया की आप कोई चीज़ लेना चाहें आपको दुबई मॉल से मिलेगी। दुबई मॉल में बहुत बड़े बड़े ब्रांड लगे पड़े हैं, ब्रांड आपको यहाँ पे सारे ब्रांड मिलेंगे, ठीक है ना। ये चेक करें, ये कॉस्मेटिक के हवाले से बहुत बड़ा मॉल बना हुआ है, फर्नीचर ग्रॉसरी सब कुछ यहाँ पे अवेलेबल है। मुझे लगता है मुझे यहाँ से फिर दोबारा नीचे जाना पड़ेगा ना, हाँ यहाँ से दोबारा फिर नीचे जा के फिर ऊपर आना पड़ेगा। अभी हम दोबारा यहाँ से फिर नीचे की तरफ, यार कितनी लिफ्टें मैं यहाँ से क्रॉस कर चुका हूँ, ये देखें अभी ग्राउंड फ्लोर पे आ पहुँच चुका हूँ। ग्राउंड फ्लोर से शायद मेरा ख्याल है बाहर की तरफ हम जाएंगे, देखते हैं चेक करते हैं क्या होता है,
نئی جگہ پہ نیا ماحول اور نئے راستے، یہاں سے بھی بڑا یار گمبھیر قسم کا ماحول دیکھتے ہیں، چیک کرتے ہیں کیسا کیا ہے، کہاں سے ہم نے باہر نکلنا، مجھے کہیں سے ابھی سمجھ نہیں آ رہی تو کہاں سے ہم باہر نکلیں گے۔ یہ دیکھ جہاں سے آپ نیچے آتے ہیں اوپر آتے ہیں آپ کو فلور گراؤنڈ وغیرہ سب کچھ نظر آتے ہیں۔ چلو کہیں کہیں کسی سے پوچھتے ہیں یار کہ ہم نے کس سائڈ پہ نکلنا ہے، ابھی تک مجھے سمجھ نہیں آئی کہ میں نے کس سائڈ سے نکلنا ہے۔ گول دائرے کے اندر اور یہاں پہ چیک کریں، چار فلور نیچے ہم آ چکے ہیں گراؤنڈ میں، اور یہ چیک کریں ایک خوبصورت سٹائلش آپ کو، ٹھیک ہے جی، اور یہ بھی بہت ایک پیارا منظر پیش کر رہا ہے نا۔ اور اس سائڈ سے ہم آئے تھے، اور ابھی کسی سے پوچھتے ہیں کہ ہم نے جانا کس سائڈ سے، ابھی تک مجھے سمجھ نہیں ہے کہ برج خلیفہ ہم کس سائڈ سے نکلیں گے نا۔ اور دبئی مال اتنا بڑا ہے کہ سمجھ سے کام باہر ہے، میں تو گھوم گھوم کے تھک گیا ہوں، کوئی کس سائڈ پہ بھیجتا ہے کوئی کس سائڈ پہ، کسی کو پتہ ہے کسی کو نہیں ہے۔ لیکن دوبارہ پھر یہ ابھی یہ بورڈ سامنے لگا ہوا ہے، اس کے اوپر چیک کرتے ہیں کہ ہم نے کس سائڈ سے نکلنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ یہاں پہ ہر طرف کی جو ہے نا ایگزٹ راستہ دیا گیا ہے ان بورڈوں کے اوپر نا، اور یہاں سے ہم چیک کرتے ہیں کہ ابھی ہم نے کہاں سے نکلنا ہے۔ یہ دیکھیں چاروں سائڈوں پہ جیسے چوک نہیں بنا ہوتا بائی پاس ٹائپ، تو یہاں کا ایک منظر وہی ہے، ہم اپنا کہہ لیں کہ چوک قریشی میں جیسے ہمارا سرحانی بائی پاس بنا پڑا ہے، تو اس ٹائپ کا یہ ایک چوک ہے۔ آپ نے کوٹا دو جانا ہے، ملتان جانا ہے، مظفر گڑھ جانا ہے یا ڈیرا غازی خان جانا ہے، ہم نے کدھر جانا ہے یار، ہم نے برج خلیفہ ادھر جانا ہے، دیکھتے ہیں کس سائڈ سے جانا ہے۔ چلو چیک کرتے ہیں یہاں سے جو ہے نا جی اپنا راستہ چیک کرتے ہیں کہ یہاں سے جائے گا یا ادھر سے جائے گا، دیکھتے ہیں یار یہاں سے۔ یہ سیکیورٹی والا کھڑا ہے تو میں نے ان سے پوچھا، اس نے کہا بھائی آپ ادھر سے چلے جائیں، ٹھیک ہے نا، تو ہم یہاں سے جا رہے ہیں، باہر ایگزٹ ہوتے ہیں اور دیکھتے ہیں۔ یار دبئی مال بہت بڑا، یہ دیکھیں ریسٹورینٹس یہ وہ نظام نا، دبئی مال بہت بہت بڑا، دبئی مال بھی پتہ نہیں گھوم سکتا پورا، سمجھ نہیں آتی ہم کہاں ہیں کہاں نہیں ہیں، ٹھیک ہے نا، لوگ سارے گھوم رہے ہیں پھر رہے ہیں لیکن دبئی مال کی ہمیں سمجھ نہیں آئی۔ یہ دیکھیں یہ یہاں سے لفٹ سے لوگ باہر آ رہے ہیں اور سامنے ایگزٹ کا راستہ نظر آ رہا ہے، ہم یہاں سے باہر ایگزٹ ہوتے ہیں اور دیکھتے ہیں برج خلیفہ کی باہر ماحول، یہ چیک کریں جی، واؤ کیا بات ہے یار، گیٹ چیک کرو، یہ جیسے ہمارا ادھر چھوٹا گیٹ نہیں بنا ہوا ہوتا سیکیورٹی کے حوالے سے، یہ بھی اسی طریقے سے، اس کے جو ہے نا جی تین ڈور بنائے گئے ہیں اور یہ اس طریقے سے گھوم رہا ہے فرقی ٹائپ نا۔ یہ ابھی ہم باہر نکل رہے ہیں، یہ دیکھیں جی، واہ ہر طرف سے انہوں نے پانی کو گھما دیا ہے نا، چیک کرو ادھر بیچ کا ایریا سارا نا، واہ کیا بات ہے یار۔ ابھی ہم باہر کی طرف آ چکے ہیں، کدھر ہے بھائی برج خلیفہ، برج خلیفہ، برج خلیفہ کی بلڈنگ یہ سامنے نظر آ رہی ہے، یہ برج خلیفہ ہے، ٹھیک ہے نا، یہ چیک کریں بھائی کیا بات ہے بھائی۔ ابھی ہم آ چکے ہیں برج خلیفہ کی طرف، یہ دیکھیں جی سیلفیاں میلفیاں بن رہی ہیں، لوگ سیلفیاں بنا رہے ہیں، خوب انجوائے ہلا گلا، ٹورسٹ بہت آیا ہوا ہے، بہت آیا ہوا ہے دبئی مال میں بھی۔ اب یہ دیکھیں انہوں نے میٹرو سے ہم گھومے اور یہاں پہ آتے آتے ہم جو ہے نا جی دبئی مال پہ، یہ چیک کریں، یہ ایک قسم کا سوئمنگ پول بنایا گیا ہے اور یہاں پہ پانی چیک کریں، بڑا نیٹ کلین پانی نظر آ رہا ہے نا، اس میں میرا خیال ہے شاید کیمیکل ڈالا جاتا ہے، سمندر کا ایریا نہیں ہے، شاید سمندر کا ایریا دوسری طرف ہوگا۔ یہ چیک کریں ابھی ہم کھڑے ہیں برج خلیفہ، گھومتے ہیں پھرتے ہیں اس سائڈ پہ جاتے ہیں، دیکھتے ہیں کہاں کا ماحول کیسا کیسا ہے، کیا نظر آتا ہے۔ یہ دیکھیں ایمرس ٹاور، یہ ہے، ٹھیک ہے جی، ایم آر، یہ ہم وہاں سے گیٹ سے ہم باہر کی طرف آئے تھے نا اس سائڈ سے، گڈا بھی بیٹھا ہے ادھر بھائی،
बार तो चेक करें, हम बुर्ज खलीफा पहुंच चुके हैं और ये है बुर्ज खलीफा। नज़र आ रहा है आपको, बहुत बड़ी बिल्डिंग है यार, कमाल है यार, कमाल। ये देखें, ये स्विमिंग पूल, और यहाँ पे जो एक पानी का माहौल होता है जो इसके आगे इधर उधर चल रहा था वो सामने वाली जगह है, और वो तकरीबन कोई शाम के तकरीबन 8 बजे स्टार्ट होता है ना। तो अभी टाइम 5:30-6 है, तो अभी हम यहाँ पे घूमते हैं, फिरते हैं, वेट करेंगे और उसके बाद फिर देखेंगे कि कैसा माहौल है यहाँ का ना, पानी ये वो, यानी कि जब रोशनियाँ होंगी ना, अभी दिन है ना, रोशनियों में फिर दुबई का माहौल अजीब हो जाता है ना, लाइटें इतनी होती है कि हद से ज़्यादा। फिर लोग खूब हल्ला गुल्ला इंजॉय कर रहे थे, ये देखें वहाँ से लोग आ रहे हैं जहाँ से हम आए थे, और कुछ लोग आ रहे हैं, कुछ लोग जा रहे हैं, कुछ लोग घूम रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, सारा हर कंट्री से लोग आए हुए हैं, इंग्लिश, जैपनीज, मैं कहता हूँ हर कंट्री का बंदा है यार इधर, इधर सब लोग अपनी अपनी सेल्फियाँ बना रहे हैं ना, ये देखें ये नीचे भी सारे लोग खड़े हैं, उधर ग्राउंड में भी हैं, वो सामने इसमें जो स्विमिंग पूल बनाया गया है, पानी बड़ा साफ सुथरा VIP है, और इसमें कश्तियाँ भी चल रही हैं, वो देखें, वो सामने एक बोट आ रही है, ठीक है ना। सारे लोग खूब हल्ला गुल्ला इंजॉय कर रहे हैं, ये देखें कैसा लगा आपको माहौल यहाँ का, बुर्ज खलीफा का, मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा। अभी इधर हम अंदर की तरफ जाते हैं ना, गैलरी क्लोज करते हैं, आगे देखते हैं आगे कैसा माहौल है, लेकिन मेन इंटरेस्ट यहीं से है और यहाँ से सारे लोग अंदर की तरफ आते हैं ना। ये मेरा ख्याल है चाइनीज़ लोग हैं ना ये, ठीक है ना, ये सारे इधर, हर बंदा टूरिस्ट आया हुआ है यार यहाँ पे। और नीचे सब चेक करें, इतना रश है ना, सब लोग घूम रहे हैं, आ रहे हैं, जा रहे हैं, हम भी यहाँ पे खड़े खड़े देख रहे हैं सब, इंजॉय हो रहा है। और देखो इधर एक औरत ने बच्चे को उठाया हुआ, हमारे देहाती माहौल से ना, जैसे हम कंधे पे बिठा लेते हैं ना, कैसा लग रहा है देहाती माहौल से ना? ये देखें, चेक कर, कपल भी बड़े घूम रहे हैं, हवा भी यहाँ पे अच्छी खासी लग रही है, ग्राउंड एरिया अच्छा है, हवा भी लग रही है। सब घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, कपल, एज सिंगल, डबल, सब ना, वाओ। ये देखो कितना प्यारा VIP माहौल है यार, बड़े बड़े टावर यहाँ से नजर आ रहे हैं, देख बच्चे भी घूम रहे हैं। ये सामने एक मार्केट है, तो मार्केट में जाना चाहे तो जा सकते हैं, लेकिन अभी हम यहीं पे खड़े हैं, देखते हैं। ये नीचे से भी लोग आ रहे हैं, उधर से, इधर से, ये सारा एक बड़ा ज़बरदस्त किस्म का माहौल बना हुआ। हम उस साइड से चक्कर लगा के आते हैं ना, उधर चलते हैं, उधर क्या ख्याल है, जाएं उधर ना जाएं, उस साइड के, वाओ। चलो चेक करते हैं वो साइड ना, हम वहाँ पे चक्कर लगा। ये देखें जी, सेल्फियाँ बनाने के डिज़ाइन चेक करें, बड़े तरीके से सेल्फियाँ बनाई जा रही हैं। और ये सामने जो एक इंटरेस्ट है, यहाँ पे जो सारियाँ बत्तियाँ लगी हुई हैं, ठीक है ना, जैसे रात होगी ये जल जाएंगी, बड़ा एक खूबसूरत एक माहौल नज़र आएगा ना। ये देखें जी, फैमिलियाँ भी आई हुई हैं ना, ठीक है ना, हर कंट्री का आपको लोग यहाँ पे नज़र आते हैं, हर मुल्क से लोग आए हुए हैं ना, फिलिपाइनी भाई यार, जितनी भी कंट्री हैं सब लोग यहाँ पर तफरीह के लिए आते हैं। तो
जैसे हम बुर्ज खलीफा पहुंचे हैं और ये एक दोस्त खड़े हैं, अपना दो दोस्त हैं, ये कराची से हैं और इनसे भी ऐसे गपशप हुई। मैंने पूछा, मैंने कहा भाई आप किधर से हो? इन्होंने बोला कि हम कराची से हैं। मैंने कहा यार हम मुल्तान से हैं ना। अभी ये भी यहाँ पे ऐसे घूमने फिरने आए हैं, इंजॉय कर रहे हैं और हम भी इंजॉय कर रहे हैं। सलाम सलाम कराची और उदेर भाई, कराची डिफेंस और क्लिफ्टन से है ना ये? चले जी माशाल्लाह ज़बरदस्त, आपसे मिल के बड़ी खुशी हुई। सलामत रखें। तो हम ऐसे घूम घूम के जो है ना जी आगे की तरफ हम जा रहे हैं, देखते हैं आगे का माहौल। और ये हर तरफ से तकरीबन पानी घूम रहा है चारों साइडों से ना, और वहाँ से ऊपर से भी पानी ऐसे गिर रहा है। अभी हम यहाँ से जो है ना जी आगे की तरफ देख रहे हैं माहौल क्या है, कैसा माहौल ये चेक करें सारा, ठीक है ना। ऐसे छोटे बड़े सारे ब्रिज बने हुए हैं और पानी आ रहा है, ये चेक करें। ये एक पानी आ रहा है यहाँ से, इसमें बोटें छोटे भी चल रही है ना इधर, ठीक है ना। जो बोट पे बैठना चाहे और इस तरीके से घूमना चाहे वो घूम सकता है। ये चेक करें जी, ये सारा पानी पानी आ रहा है इधर। ये भी एक फैमिली इधर जो है ना, ये भी घूम रहे हैं, इंजॉय कर रहे हैं, बच्चे भी साथ में हैं। वाओ अमेजिंग ब्यूटीफुल माहौल। ये देखिए सामने से लाइटें सारी जलनी स्टार्ट हो चुकी है ना, ब्यूटीफुल। अभी हम जाते हैं इधर दूसरी साइड के ऊपर ना, इस साइड पे जाते हैं। ये देखिए सारी मार्केट माहौल, वो इंजॉय कर रहे हैं। ये देखें अभी यहाँ पे जो है ना सामने पानी चलना स्टार्ट होगा, अभी थोड़ी सी देर है, थोड़ी देर में ऐसे पानी जो है ना चलना स्टार्ट हो जाएगा यहाँ पे। बुर्ज खलीफा का जो इधर आ रहा होता है, इधर आ रहा होता है तो इस टाइप में ना, देखें अभी वेट हो रहा है। ये सामने इस साइड पे सामने ये 7-स्टार होटल हैं सारे ना, ठीक है ना। इधर ये 7-स्टार होटल, ये देखें अभी जो है ना पूरा आपको रश नज़र आएगा पानी की हर साइड के ऊपर ना। ये देखें चेक कर, यहाँ पे सब लोग अभी जो है ना खड़े हैं, वेट कर रहे हैं यहाँ पे। जब एक पानी का नज़ारा नज़र आएगा, इधर आ रहा होता है, इधर आ रहा होता है, बड़ा खूबसूरत लगता है ना। अभी यहाँ पे कुछ देर है अभी, अभी ये देखें किनारों पे सब रश लग चुका है, सारे लोग वेट कर रहे हैं कि किस टाइम वो स्टार्ट होगा निज़ाम ना। अभी हम भी यहाँ पर वेट कर रहे हैं, रश चेक करें। अभी जो है ना हर जगह पे जंगला कहीं से खाली नहीं है। मैंने कहा कहीं पे खड़ते हैं, जो पहली जगह पे खड़ा था मैंने वो छोड़ दिया है। अभी देखते हैं फिर कहाँ पे खड़ना है। ख़त्म हो चुका है, दोबारा पता नहीं चलाते हैं या नहीं चलाते। मैंने बस थोड़ी सी वीडियो बनाई थी, आपने भी देखा होगा, बहुत मज़ा आया, इंजॉय। राइड 6 बजे इन्होंने ऑन किया और 5 मिनट के बाद इन्होंने बंद कर दिया इसको ना, 5 मिनट भी पूरे नहीं, मेरे ख्याल 3 मिनट चला है ना ये, और उसके बाद इन्होंने इसको बंद कर दिया। अब यहाँ से सारे लोग जाना शुरू हो गए हैं। गैलरी चेक करें यहाँ पर,
लोगों का रश चेक करें, गैलरी चेक करें, यहाँ से अब लोग वापसी की तरफ जाना स्टार्ट हो गया है ना, ठीक है ना। अभी इधर उधर सारा बहुत ज़्यादा रश था, अभी उस साइड पे भी रश है, इधर भी रश है। ये चेक करें, किनारे जितने भी हैं वो दूर दूर तक सारे भरे पड़े थे ना, ये देखें चेक करें। वाओ, गाइस, फ्रेंड, व्यूअर, कैसा लगा आपको लोगों को बुर्ज खलीफा का माहौल? बुर्ज खलीफा से सब लोग अभी दोबारा मूव हो रहे हैं, मेरे ख्याल से 6 बजे यही होता है और उसके बाद ये बंद हो जाता है ना, मेरा ख्याल ऐसे है, लेकिन किसी से पूछते हैं, मेरे ख्याल से दोबारा स्टार्ट नहीं होगा, सिर्फ 6 बजे, सिर्फ 3 से 4 मिनट के लिए स्टार्ट होगा ये सारा नज़ारा, उसके बाद फिर बंद हो जाता है। अच्छा, म्यूज़िक चल रहा हो तो अच्छा लगता है, अगर म्यूज़िक बंद हो जाए तो फिर मज़ा नहीं आता ना। अभी यहाँ पे जो है ना फिर दोबारा म्यूज़िक स्टार्ट हो गया, सब MR टावर हैं इधर हर तरफ से ना, ठीक है ना, एक बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का माहौल यहाँ पे क्रिएट किया गया है। ये चेक, हर बंदा अपनी सेल्फियाँ वीडियो उतार रहा है, बना रहा है। वाओ, ग्रेट, ये देखें जी, अभी हम जा रहे हैं उधर पीछे की तरफ, यहाँ से हम आए थे, उधर भी बहुत ज़्यादा रश है, यहाँ पे खड़े थे और माहौल देखा और बड़ा मज़ा आया, और अभी हम दोबारा जहाँ से इंटर हुए वहाँ से जाते हैं और उस साइड से थोड़ा सा चक्कर चक्कर लगाते हैं उधर का माहौल क्या है, और दूसरी साइड पे जहाँ पे आपको कश्ती मश्ती नज़र आ रही है ना उस साइड पे जाएंगे, उस साइड का भी माहौल चेक करते हैं ना, जो कैसा माहौल है। ये देखो जी, नन्ना और व्हील चेयर झूले के ऊपर, रश चेक करें और माहौल चेक करें, हर बंदा अपनी सेल्फियां वीडियो बनाने में लगा हुआ है। हम आपको इधर लाइट का अंदर से नज़ारा कराते हैं और इस साइड का भी, हर तरफ से इन्होंने पानी घुमाया हुआ है ना, कश्ती के ऊपर आप हर तरफ से घूम सकते हैं, और 5-star 7-star होटल भी यहाँ पे बने हुए हैं ना सर। ये चेक करें, लाइटिंग चेक करें अंदर की, कैसे VIP, जब गए थे तो लाइटिंग कैसी नज़र आ रही थी और अब कैसी नज़र आ रही है, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की लाइटिंग नज़र आ रही है ना, माहौल चेक करें, माशाल्लाह, वाह, कैसी लगी लाइटिंग आपको, मज़े की लग रही है या नहीं लग रही, ये देखें जी, ओहो क्या माहौल है यार, क्या माहौल है यार, इधर ज़बरदस्त लाइटिंग इन्होंने लड़ियाँ इस तरीके से बनाई हैं कि क्या बात है, बड़ा बड़ा ब्यूटीफुल, देखें कैसा लग रहा है, सारी लाइटिंग ये देखें, हर बंदा एंजॉय कर रहा है, घूम रहा है, फिर रहा है, आपका दिल भी आने को करेगा हम भी दुबई जाएं, घूमें फिरें, एंजॉय करें। ये देखें जी, वाओ, ग्रेट, सो ब्यूटीफुल, जैसे रात का टाइम हो चुका है और हर तकरीबन कोई 15 मिनट बाद जो है ना जी ये अपना नज़ारा दिखाया जाता है बुर्ज खलीफा पे, पानी के उड़ने का और लाइटिंग माइटिंग वगैरह ये वो ना। अब रश चेक करें,
बहुत ज़्यादा रश है यार, बहुत ज़्यादा रश है। नीचे चेक करो, ये देखिए कितनी भीड़ है बाहर, ये चेक करें, रश ही रश है ना। हर किनारे पे ऐसे रश ही रश है, जैसे टाइम ज़्यादा होता जाएगा रश बढ़ता जाएगा ना। ये चेक कर, गुड अमेजिंग व्यूअर, तो कैसा लगा आपको बुर्ज खलीफा का माहौल, मज़ा आया कि नहीं आया? सारे लोग घूम रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, मज़े ले रहे हैं भाई। इधर आइसक्रीम वाला भी ठहरा हुआ है, वाओ। कश्ती चेक करें, बोट जा रही है उस साइड से ना, ओ बोट जा रही है। ये देखें नन्हे मुन्ने भी बैठे हुए हैं, पिक्चर भी बन रही हैं, सब इंजॉय हो रहा है, हल्ला गुल्ला। अच्छा ये जो है ना बर्गर वाला है, मैंने कहा शायद जो है ना आइसक्रीम है, ये बर्गर बना रहा है भाई। ये जी वीवर, तो जैसे अभी हम यहाँ से निकलने की तैयारी करते हैं, और पहले हम खड़े थे उधर होटल के साथ उस साइड पे, फिर वो लाइटिंग वाली जगह पे, और फिर हम आ चुके हैं दूसरी साइड के ऊपर ना। तो अभी थोड़ा सा यहाँ से घूमते फिरते हैं, यहाँ से बुर्ज खलीफा कैसा लगता है, और उसके बाद फिर दुबई मॉल से होते हुए हम बाहर की तरफ घूमेंगे। ये व्यूअर तो मज़ा आ रहा है, आप लोगों को नहीं आ रहा कमेंट में ज़रूर बताइए। था ब्यूटीफुल कंट्री यार, इट्स ब्यूटीफुल। वाओ क्या बात है, और ये देखिए सारा ग्राउंड, और यहाँ पे लोग आके घूमते हैं फिरते हैं, वाओ क्या यार इन्होंने माहौल बना दिया है, बहुत ही ज़बरदस्त। ये देखो सियाहत को फ़रोग दिया है दुबई ने, और ये सारे टूरिस्ट आए हुए हैं ना, आपको ये जितने लोग नज़र आ रहे हैं, दुबई में कुछ नहीं है, सिर्फ टूरिस्ट आते हैं, उन्होंने सियाहत को फ़रोग दिया है ना, और टूरिस्ट आते हैं। ये देखो कैसा VIP किस्म का माहौल है, ये चेक करो, ये देखो गुड, ये देखो जी हमने पूरा राउंड लगा लिया है, हमने कहा कोई चीज़ यहाँ पे मिस ना रहे, ग्राउंड पूरा हमने लगाया है। और ये देखें जी सब लोग बैठे हुए हैं, जैसे लाइटिंग ये वो कुछ देर बाद मेरा ख्याल स्टार्ट होगी, अगर होंगे तो दोबारा फिर आपको हम दिखाएंगे, नहीं तो फिर चले जाएंगे। और टाइम हमारे पास अभी हो चुका है 7:30, ये चेक करें जी जोड़ी, ये देखें हर साइड पे अपना माहौल है, और यहाँ पे बड़ा ज़बरदस्त किस्म का माहौल है, खुलम खुला ना, उस साइड पे इतना मज़ा नहीं था, इस साइड पे ज़्यादा है, ठीक है ना। अभी हम बुर्ज खलीफा के आगे हैं ना, ठीक है, पहले दूर खड़े थे, अब हम इसके नज़दीक आ चुके, ठीक है जी। सामने इसका गेट है अंदर की तरफ, ये मेरे ख्याल है सामने इसका गेट है, तो बाकी देखते हैं कैसा माहौल है, ये चेक करें, गुड वेरी नाइस, गुड इज गुड, वाओ अमेजिंग अमेजिंग। जिन लोगों ने बोटें छोटे वो करवाई हुई है, ये देखें जी सेल्फियाँ मेल्फियाँ बन रही हैं, हैं ये देखो जी इसने क्लिक कर दिया, गुड सेल्फियाँ बनवा रहे हैं जी सब,
इधर से बोट चल रही है, ये वीडियो बन रही है जी। गुड भाई गुड, अकेले अकेले सब काम हो गए इसके हैं। ये चेक करें जी, ये लोग थके हारे यहाँ पे बैठ चुके हैं। ये देखें, ये भी बैठने की जगह बनाई गई है, ठीक है। फुली एंजॉय है यार यहाँ पे, फुली फुली एंजॉय, फुली फुली एंजॉय। अभी इसके गेट की तरफ जाते हैं कि आगे गेट इसका किस तरीके का बनाया गया है। इधर तो सामने जंगले लगे हुए हैं, पानी आप छा रहे हैं, ये वो क्या है पता नहीं, तो ग्रीनरी, ये वो, ये सारी ग्रीनरी है ना, ठीक है ना। ये पानी भरा हुआ है, ऊपर से नज़र नहीं आता। हम जा रहे हैं अभी आगे की तरफ, मेन गेट की तरफ, और यहाँ से बोट की टिकट ली जा रही है। जो लोग बोट पे बैठना चाहते हैं यहाँ से टिकट लेंगे और बोट पे बैठेंगे, और कुछ लोग बैठ चुके हैं वहाँ पे बोट पे, और ये बोट यहाँ से चल चुकी है, और ये लोग अभी वेट कर रहे हैं बोट पे बैठने के लिए ना। हम अभी बुर्ज खलीफा के गेट की तरफ जा रहे हैं। सामने ये देखें बुर्ज खलीफा, और ये मेरा ख्याल है शायद उसी तरफ गेट जा रहा है या बाहर निकलने को है, कुछ पता नहीं। ये देखें जी वीवर, तो ये अंदर चेक करें, ऐसे ऊपर एक शेड सा बना हुआ है और इनके अंदर ऐसे खूबसूरत से बॉल नज़र आ रहे हैं ना आपको, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का माहौल नज़र आ रहा है। अब ये पता नहीं रास्ता कहाँ को निकलता है, अभी जाएंगे तो फिर ही पता चलेगा। और नमाज इशा का टाइम भी हो चुका है, अजान हो रही है। ये चेक, तो ये सारी ग्रीनरी है और खूबसूरती चेक करें यार यहाँ का क्या माहौल है। और ये एक शावर लगे हुए हैं, ऐसे थोड़ी थोड़ी देर बाद ऐसे बंद हो जाते हैं, फिर चलने लग जाते हैं। ये देखें चेक करें, अभी फिर दोबारा चलना स्टार्ट हो जाएंगे। एक खूबसूरती पे इन्होंने तवज्जो दी है ना सारी। ये देखें बच्चा खेलने के लिए आया, अभी पानी उठेगा, उसकी मम्मा साथ में बैठी हैं, ठीक है ना। ये चेक करें, ये देखें जी, ये अभी अभी उठने लग जाएगा पानी दोबारा ना। ये देखें बच्चा फिर खड़ा हो गया है, खेल रहा है ना यार, क्या माहौल है यार इधर, ज़बरदस्त किस्म का माहौल है। और इन्होंने ये जितने भी टावर खड़े हैं ना, इन लोगों ने सारे लिंक बनाए हुए हैं ना अंदर से ऊपर, जो वो सामने देखे इंटरेस्ट आपको ऊपर नज़र आ रहे हैं एमआर टावर के साथ, ये सारे जो है ना आपस में इस तरीके से इन्होंने अटैच किए हुए हैं ना। ये देखें यार कमाल है यार, कमाल कमाल का माहौल है यार। अभी जो है ना दोबारा फिर लाइटिंग स्टार्ट हो गई है अपना बुर्ज खलीफा के ऊपर, म्यूज़िक की आवाज़ आ रही है वहाँ से नज़र आती है, इधर से नहीं आती। अभी वहाँ पे सारे लोग खड़ के देख रहे होंगे, इस साइड पे नहीं आती, वो दूसरी साइड है उधर। अब दूर से चेक करें, वो देखें वो सामने सारा पानी प्रेशर के साथ ऊपर आ रहा है, ठीक है ना, ऐसे झूम रहा है, नाच रहा है, गा रहा है, ठीक है ना। और टावर के ऊपर लिखाई नज़र आती है, हम दूसरी साइड पर आ गए, वो सामने चेक करें पहले जैसे मैंने आपको दिखाया था। बड़ा ज़बरदस्त किस्म का माहौल है यार, वो देखो वाओ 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 अमेजिंग। सभी लोग उसी तरफ जा रहे हैं ना। अभी हम थोड़ी ये साइड विज़िट करते हैं, देखते हैं इधर क्या माहौल है, कैसा है, क्या है, ठीक है ना। है तो सारा बाज़ार अटैच है यार, यहाँ पे घूम घूम बंदा थक जाता है लेकिन ये ख़त्म नहीं होता। दुबई ऊपर सारे टावर बने पड़े हैं ना इधर, क्या माहौल है यार, अमेजिंग अमेजिंग वाओ। ये पता नहीं अब रास्ता किस साइड पे जा रहा है, मुझे भी नहीं पता। चलो ऐसे अभी थोड़ा सा घूमते हैं, फिरते हैं, देखते हैं आगे, देखें कहाँ जाता है। ये देखें जी खूबसूरती ही खूबसूरती है सारी ना। ये देखो जी खजूर के पौधे, इन्होंने किस तरीके से लाइटिंग ये वो लगाई हुई है ना, ये देखो ज़बरदस्त पार्किंग एरिया वगैरह ये वो सारा। फिर हम वहाँ से क्रॉस करते करते जो है ना हम आ गए इधर मेन रोड के ऊपर ना,
वो देखें, वो जो सामने ब्रिज बना हुआ था जहाँ से हम पहले आए थे ना, वो मेट्रो वाला, वो सारे लोग उसके अंदर से आ रहे हैं जा रहे हैं ना, हम उस साइड से आए थे। और अभी हम जो है ना जी इधर एक साइड के ऊपर खड़े हैं, ये मेरा ख्याल है अभी रोड के बीच में खड़ा था मैं, चलो कोई नहीं है। ये देखें जी एक माहौल चेक करें इधर का, वाओ वाओ। शावर चेक करें पानी वाले जो है ना, इधर सारे शावर हैं। और ये बुर्ज खलीफा, ठीक है ना, ये मेन गेट इसका बुर्ज खलीफा का मेरा ख्याल है वो सामने की तरफ, वो ऊपर वहां से जाना पड़ता होगा। वाह वाह वाह, क्या बात है भाई, ये बुर्ज खलीफा। कजियों पे भी कैमरे लगे हुए हैं भाई, चेक करो सामने कैमरे लगे हुए हैं बुर्ज खलीफा का दिखाने के लिए, सिक्योरिटी के लिए कैमरे लगे हुए हैं। शावर चेक करो, रात का माहौल। तो बुर्ज खलीफा से होके हम जा रहे हैं वापसी और मेट्रो स्टेशन पे जाते हैं, और आज का जो व्लॉग है यहीं पे करते हैं क्लोज, और आप लोगों से लेते हैं इजाज़त। आपको हमारा व्लॉग कैसा लगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों से शेयर करें। आज तक के लिए यही, कल मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय। दुबई में ये रोड पे हैं यार।